हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे स्विच के फ़ैन रेगुलेटर के और फ़ैन के कनेक्शन किस तरह से किए जाए। इसमें आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो ब्लैक वाले वायर हैं ये हमने न्यूट्रल के लिए इस्तेमाल किए हैं और जो रेड वाले वायर हैं वो मैंने फेज़ के लिए इस्तेमाल किए हैं। जो फेज़ होगा पहले जाएगा स्विच में, स्विच से जाएगा फ़ैन रेगुलेटर में और फ़ैन रेगुलेटर से जाएगा सीलिंग रोज़ पे, और सीलिंग रोज़ में न्यूट्रल डायरेक्ट चला जाएगा और ये दोनों सीलिंग रोज़ से एक फेज़ और एक न्यूट्रल हमारे सीलिंग फ़ैन में चला जाएगा। फ्रेंड्स, फ़ैन रेगुलेटर में दो वायर होते हैं। फ़ैन रेगुलेटर के एक वायर को स्विच पे कनेक्ट करना है जैसे कि इसमें दिखाई दिया है, और दूसरे वायर को में एक तार जोड़ के हम सीलिंग रोज़ में कनेक्ट कर देंगे जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं।